आज की कहानी है अभिमान। एक सेठ बड़ा धनवान था। उसे अपने ऐश्वर्य, धन संपत्ति का बड़ा अभिमान था। अपने आप को बहुत बड़ा दानी, धर्मात्मा सिद्ध करने के लिए घर पर रोज एक साधु को भोजन कराता था। एक दिन एक ज्ञानी महात्मा आए और उसके यहाँ भोजन करने के लिए ठहरे। सेठ जी ने उसकी सेवा पूजा करने का तो ध्यान नहीं दिया और अपने अभिमान की बातें करना शुरू कर दिया और बोला, देखो महाराज, वहाँ से लेकर इधर तक यह अपनी बड़ी कोठी है, पीछे भी इतना ही बड़ा बगीचा है, पास में ही 2 बड़ी-बड़ी मिलें हैं और अलग-अलग शहरों में भी मेरी मिलें हैं। इतनी धर्मशालाएं हैं और इतने ही कुएं भी बनवाए हुए हैं। मेरे 2 लड़के हैं जो कि दोनों विलायत पढ़ने गए हुए हैं। आप जैसे साधु सन्यासियों के पेट पालन के लिए यह रोजाना का सदाव्रत लगा रखा है। सेठ अपनी बातें कहता ही जा रहा था। तब महात्मा जी ने सोचा, इसके अभिमान को अब दूर करना चाहिए। बीच में सेठ जी को रोककर साधु ने कहा, आपके यहाँ दुनिया का नक्शा है? सेठ जी ने कहा, महाराज, बहुत बड़ा नक्शा है। महात्मा जी ने साधु सेठ से नक्शा मंगवाया। उसमें सेठ से पूछा, इस दुनिया के नक्शे में भारत कहाँ पर है? सेठ ने बताया, अच्छा, इसमें भारत ये रहा। फिर भारत बताने के बाद साधु जी ने पूछा कि इसमें मुंबई कहाँ है? तो सेठ ने अपना हाथ रखकर मुंबई बता दी। महात्मा जी ने फिर पूछा, अच्छा, इसमें बताओ, तुम्हारी कोठी, बगीचे, मिल कहाँ कहाँ पर हैं? सेठ बोला, महाराज, दुनिया के नक्शे में इतनी छोटी चीज़ें कहाँ से बताई जा सकती हैं? तब महात्मा जी ने कहा, सेठ जी, जब इस दुनिया के नक्शे में तुम्हारी कोठी, बगीचे, महल का कोई पता ही नहीं, तो विश्व ब्रह्मांड जो भगवान के लीला ऐश्वर्य का एक खेल मात्र है, उनके यहाँ तुम्हारे ऐश्वर्य का क्या स्थान है? सेठ जी समझ गए और अब उनका अभिमान नष्ट हो गया था। वह साधु के चरणों में गिरकर क्षमा याचना करने लगे। थोड़ी सी समृद्धि, ऐश्वर्य पाकर मनुष्य इतना अभिमानी और अहंकारी बन जाता है। यदि वह अपनी स्थिति की तुलना अन्य लोगों से, फिर भगवान के अनंत ऐश्वर्य से करे, तो उसे अपनी स्थिति का पता चलता है। धन, संपत्ति, ऐश्वर्य का अभिमान व्यर्थ है, सबसे बड़ी मूर्खता है। भगवान के घर केवल राम नाम की कीमत है, बाकी सब व्यर्थ है। अतः राम नाम का ध्यान करें। धन्यवाद। रोचक ज्ञान चैनल पर इस तरह की कहानियाँ सुनने के लिए इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। राधे राधे।